Good morning. Once again, with the second session of today, we already discussed about the marketing mix, the elements of marketing mix. We discussed all the elements in detail. There is product, price, promotion, and place. Now today, we are going to discuss about the first element in much detail. There is, what is product mix? Now every, like what, just like what we have a marketing mix, product, price, promotion, place, we have a product mix. Now what we have to study in product mix is about the length, depth, width, and consistency of the product. I'm repeating again, length of the product, width of the product, depth of the product, and consistency of the product. These are the four things which we have to study. So, product mix. Then we have to study the product line. Product line? Let me give you the example first. Dear students, take an example of Amul. इतने सारे प्रोडक्ट बनाते हैं. एक तो अमूल का एक एड आता है, अमूल चीज, अमूल बटर, अमूल मिल्क, अमूल ये, अमूल वो, अमूल अमूल अमूल, वो एडवर्टाइजमेंट में उसके सारे प्रोडक्ट के बारे में बोल दिया है. उसी को कहा जाता है प्रोडक्ट लाइन, प्रोडक्ट रेंज, प्रोडक्ट वेराइटीज. अब सवाल ये है, कंपनी इतना प्रोडक्ट जो बनाती है, क्यों इतने सारे वैरायटी ऑफ प्रोडक्ट करती है? बिकॉज इफ देयर इज अ लॉस और वन प्रोडक्ट फेल्स इन द मार्केट, द कंपनी कैन मेक अ प्रॉफिट आउट ऑफ अनदर प्रोडक्ट. द कंपनी कैन डेवलप अ प्रॉफिट आउट ऑफ अनदर प्रोडक्ट. सो यू शुड नॉट डिपेंड ओनली ऑन वन काइंड ऑफ अ प्रोडक्ट. यू शुड नॉट डिपेंड ओनली ऑन अ वन वेराइटी ऑफ प्रोडक्ट. You must be depend upon the different variety of products. And customer will also appreciate the way you are selling the product, because customer also will get a variety. Customer also get an opportunity to sell the product, to deal the product in a different way. So this is what the meaning of a product mix. Product line we have to understand, and what are the different elements of the product mix we have to study. In this particular presentation, we are also going to study about the three company, the example of three company, companies Philips, Nestle, and Procter & Gamble. Philips, Nestle, and P&G. तीन कंपनी के बारे में हम यहां पे स्टडी करेंगे. सो व्हाट वी हैव टू अंडरस्टैंड हियर इज दैट वी हैव टू अंडरस्टैंड व्हाट आर द वैरायटी ऑफ प्रोडक्ट दिस कंपनीज आर प्रोड्यूसिंग, व्हाट आर द प्रोडक्ट लाइन, प्रोडक्ट मिक्स ऑफ दिस कंपनीज प्रोडक्ट. ओके, सो शैल वी स्टार्ट विद द फर्स्ट वन, व्हाट इज प्रोडक्ट मिक्स. नाउ ट्राई टू अंडरस्टैंड व्हाट इज प्रोडक्ट मिक्स. प्रोडक्ट मिक्स होता क्या है? When we speak about the product mix, when we speak about the product mix, we have to arrange the product in a series. We have to bring the product together and we have to offer it to the client. The client must be happy. So, what it is written, see. Total set of brands. Pura total set of brands. Kitne product ko tum log saath mein leke aake बेचते हो, देयर इज अ टोटल सेट ऑफ ब्रांड मार्केटेड बाय अ कंपनी. जो कंपनी मार्केट करती है, मार्केटाइज करती है टोटल सेट ऑफ ब्रांड मार्केटेड बाय अ कंपनी इज प्रोडक्ट मिक्स. जो टोटल सेट, टोटल सब मिला के 10 प्रोडक्ट, 20 प्रोडक्ट, 25 प्रोडक्ट, 50 प्रोडक्ट, जितने भी प्रोडक्ट है तुम्हारे. फॉर एग्जाम्पल यहां पे दिया गया है फिलिप्स. पहले बताया
we have to study one example of Philips and other two companies. Philips kya kya banata hai? Philips sound and vision ke related product banata hai, TV hai, audio hai. Personal care ke product banata hai, number two. Number three, mother and child care ke product banata hai. Number four, household product banata hai. Number five, lighting product banata hai. Number six, automotive product banata hai. Number seven, accessories banata hai. Now these are the brand, set of brands marketed by a Philips. Saat alag alag range of product hai. Isko kaha jayega product lines. Kya kaha jayega? Product lines. Ab isko aur thoda aage batana chahunga main. ध्यान से सुनना. अगर सिर्फ मैं बात करूं साउंड एंड विजन की, साउंड एंड विजन के अंदर अभी फिलिप्स कंपनी का खुद का एक साउंड एंड विजन का जो यूनिट है उसमें वो ऑडियो यानी कि साउंड सिस्टम बनाता है. अब साउंड सिस्टम के अंदर वो म्यूजिक प्लेयर बनाता है, होम थिएटर बनाता है, हेडफोन्स बनाता है और वो पोर्टेबल स्पीकर्स भी बनाता है. राइट, साउंड में मतलब एक नहीं कि एक ही साउंड कोई भी एक स्पीकर बना दिया बेच दो, नहीं ऐसा नहीं है. साउंड के अंदर भी जैसे मैंने बताया म्यूजिक प्लेयर जैसा कोई सेटअप, होम थिएटर, एट द सेम टाइम फिलिप्स आल्सो प्रोड्यूसिंग हेडफोन्स, फिलिप्स आल्सो प्रोड्यूसिंग अ पोर्टेबल स्पीकर्स, बरोबर है. इस पे इतनी सारी वेरायटी बनाते हैं. अच्छा और आगे जाते हैं और प्रोडक्ट में आगे जाते हैं. चलो हेडफोन्स, क्या फिलिप्स एक ही टाइप का हेडफोन बनाता है? नो. एक ही टाइप का पोर्टेबल स्पीकर बनाता है? नो. हेडफोन्स के अंदर भी उसके पास बहुत सारे वैरायटी है और पोर्टेबल स्पीकर भी उसके पास बहुत सारे वैरायटी है. व्हाट इट मींस, देखो अब कहां थे एक कंपनी फिलिप्स, फिलिप्स के बहुत सारे प्रोडक्ट रेंज, बहुत सारे प्रोडक्ट रेंज में कोई भी एक रेंज लिया से ऑडियो, ऑडियो के अंदर देखा तो वहां पे चार पांच वैरायटी हेडफोन्स, पोर्टेबल स्पीकर, म्यूजिक प्लेयर, होम थिएटर. अब एक पोर्टेबल स्पीकर या तो हेडफोन्स किया तो हेडफोन्स में भी 15-17 वैरायटी, 20 वैरायटी. व्हाट इज दिस? दिस इज कॉल्ड एज प्रोडक्ट मिक्स. आई होप यू पीपल आर अंडरस्टैंडिंग व्हाट आई मीन टू से. अगर उसको समझ में आ रहा है तो यस बोलो, नहीं तो मुझे समझेगा नहीं कि आप सुन रहे हो कि नहीं. इफ यू आर अंडरस्टैंडिंग द कॉन्सेप्ट say yes or no in the chat box. Very good. Nisha, Ganesh, Rohit, Arjun, Saili. Very good, very good. Rutuja, Namrata, Swapnali. Very nice, very nice. Thank you, thank you, thank you. So, these are the example of product mix. Aage badhte, thoda aur detail mein jaate. Try to understand the concept in much better way. Example lete hain abhi aur. दूसरे कोई प्रोडक्ट का, फिलिप्स का लाइटिंग, फिलिप्स का ट्यूबलाइट इज वेरी फेमस, पीपल आर बाइंग इट बिकॉज ऑफ दिस क्वालिटी. सो उसके अंदर भी क्या एक ही काइंड ऑफ ट्यूबलाइट है? नो, दे आर ऑल्सो प्रोड्यूसिंग एलईडी, दे आर ऑल्सो प्रोड्यूसिंग डिफरेंट काइंड ऑफ ट्यूबलाइट्स. सो दिस इज कॉल्ड एज अ प्रोडक्ट मिक्स. अ प्रोडक्ट मिक्स के अंदर प्रोडक्ट लाइन, ग्रुप ऑफ ब्रांड that are closely related in terms of functions and benefits. कितने सारे प्रोडक्ट हम बनाते हैं जिसका, फॉर एग्जाम्पल सैमसंग, सैमसंग कंपनी एक अनदर बिग एग्जाम्पल हम लोग लेते हैं. सैमसंग, सैमसंग की अगर बात करू, इलेक्ट्रॉनिक प्रोडक्ट्स, सेल फोन्स, ऐसे बहुत सारी चीजें बनाते हैं. अब सैमसंग ऑल्सो प्रोड्यूसेस अ सेल फोन एंड दैट सेल फोन की अगर मैं बात करूं तो क्या एक ही सेल फोन बनाता है कि बहुत सारे सेल फोन? बहुत सारे सेल फोन. लेकिन अल्टीमेटली सेल फोन जो भी वो बनाता है वो सेल फोन मोर और लेस उसका फंक्शन तो एक ही रहता है. यस, द ग्रुप ऑफ ब्रांड्स that are closely related in terms of functions and benefit. Let me repeat. Group of brands that are closely related in terms of functions, उसके कार्य में और उसके benefit यानी उसके use में.
मोर और लेस जो कॉमन होता है दैट इज प्रोडक्ट लाइन, यानी कि सेम काइंड ऑफ प्रोडक्ट दे आर सेलिंग द सेम काइंड ऑफ प्रोडक्ट बट विद द वेरायटी. फॉर एग्जाम्पल सैमसंग का कोई मॉडल नंबर लेते हैं A1, दूसरा मॉडल लेते हैं B1, उसके बाद नया मॉडल आया C1. अल्टीमेटली A1, B1 और C1 में टेक्नोलॉजी मोर और लेस नियर बाय सेम यूज किया है, फंक्शन सेम यूज किए है, लेकिन उसके अंदर का जो कॉन्फिगरेशन है वो शायद डिफरेंट होगा. और डिफरेंट नहीं होगा तो दो प्रोडक्ट को अलग अलग बनाने की जरूरत क्या थी? देयर मस्ट बी अ काइंड डिफरेंस, देयर मस्ट बी इनफ सफिशियंट डिफरेंस टू प्रूव दैट व्हिच प्रोडक्ट इज डिफरेंट देन अनदर प्रोडक्ट. सो इट इज अ ग्रुप ऑफ ब्रांड दैट आर क्लोजली रिलेटेड इन टर्म्स ऑफ फंक्शंस एंड बेनिफिट. अलग अलग उसके बेनिफिट एग्जाम्पल की मैंने पहले भी बताया. Within its sound and vision product category, music category, Philips is a product line of audio to offer products like home audio, home theater, headphones, or portable audio. Again, in that also, if we can speak about the headphones, they are having a different variety of headphones. एक वेरायटी का हेडफोन नहीं, बहुत सारे वेरायटी का हेडफोन वो बेचते हैं. इसी को कहा जाता है प्रोडक्ट लाइन. तो प्रोडक्ट मिक्स हमने देखा, प्रोडक्ट लाइन हमने देखा. अभी ध्यान से ये जो अभी चार्ट हम देखने वाले हैं इज अ वेरी वेरी इंपॉर्टेंट चार्ट. देखो प्रोडक्ट मिक्स मैंने पहले ही बताया, यू हैव टू स्टडी द फोर इंपॉर्टेंट एस्पेक्ट ऑफ प्रोडक्ट मिक्स. And the four aspects are width of the product, length of the product, depth of the product, and consistency of the product. Width of the product, length of the product, consistency of the product, and depth of the product. ये चार चीजें हमें यहाँ पे देखनी है. अभी width की जब बात करें, the width are nothing but how much different variety of products they are trying to sell. Now, example. Total number of product lines, PLs, is a width of the product. Total number of items is a length of the product. Variants of each product, variants, variety of each product is a depth of the product. And how closely these product lines are in the end use. जब हम end में उसको use करेंगे तब हम एक दूसरे के कितने closely है. It is called as a consistency of the product, width of the product, length of the product, depth of the product, and consistency of the product. Width, length, depth, and consistency of the product. ये चार चीजें important है. अब हम आगे कुछ examples देखेंगे जिससे आपको समझेगा how this whole thing works in a environment. I'll make example. Example of, we can say, a company called Nestle. अब जरा ध्यान से देखना, Nestle कितने उसके product lines है. Number one, beverages. Number two, breakfast and cereals. Number three, chocolates and confectionery. Number four, milk product. Number five, foods. Number six, nutritions. बराबर है. तो इतने variety, इतने अलग अलग lines में वो deal करता है. This is called as a product lines. Beverages, breakfast, cereals, chocolates and confectionery, milk product, food product, nutrition. This is called as a product line. अब आगे देखते हैं कि वो हर एक में कितना वेरायटी है. हाउ मच डिफरेंट, हाउ मच वेरायटी इट ऑफर्स इन द डिफरेंट बेवरेजेस लाइक टी एंड कॉफी, ब्रेकफास्ट इज लाइक यू नो द कॉमन फूड्स व्हिच वी आर ऐडिंग विद द टी एंड कॉफी, चॉकलेट्स एंड कॉन्फेक्शनरी इज अ रूटीन आइटम, मिल्क प्रोडक्ट इट हैज इट्स ओन वे ऑफ डीलिंग द थिंग्स, फूड्स एंड न्यूट्रिशंस. तो अभी इसके अंदर उसका इंटरनल ब्रेकअप कैसे है उसको हम एग्जाम्पल के साथ देखेंगे. आप देख सकते When we speak about the beverages, जैसे मैंने आपको कहा, it is related to tea and coffee. So Nescafe कितना famous brand है, Nestle का है. Nescafe Sunrise,
Nest, if you let it. Nestle iced tea. It's again a brand of a Nestle. Then breakfast and cereal skin and bakery. The Cocoa Crunch Choco Breast, Cocoa Crunch Strawberry, Nestle's Crunchy Flex, and Nestle's Crunchy Granola. Maybe there are certain products which is not available in India or not made for India. But there are many products which is available in India. KitKat, KitKat Dessert Delight, KitKat Senses, and Barvan, Barvan Charge, Munch Nuts, Nestle Classic, Milky Bar, Milky Bar Chow, Eclair and Polo. ये सारे ब्रांड्स किसके हैं? Nestle का ब्रांड है. Then milk product के अंदर तो again the Nestle is an international brand. A plus Greco yogurt, ready to drink, everyday dairy whitener, A plus nourish milk, A plus nourish dahi, A plus slim milk, A plus probiotic dahi, puna jira raita, milk made, everyday ghee. फूड आइटम की बात करूं तो मैगी नूडल्स, मैगी न्यूट्रीशियस नूडल्स. आप बोलेंगे सर सुबह सुबह आप इतना खाने पीने का बात कर रहे हो, हमें तकलीफ हो रही है. मैगी फ्यूजन नूडल्स, मैगी कपअप, बुरा मसाला मैगी, मैजिक क्लोज क्लब कप्स मसाला, ये मैजिक कोकोनट मिल्क पाउडर, सोसेस एंड पास्ता, ये सारी चीजें भी नेस्ले प्रोड्यूस करता है. देन न्यूट्रिशन के अंदर दो चीजें that is, you can see over here, two things in between, Care Grow and Nan Grow. These are the two things which they are preparing. Now see, this is the product line. अब ये product line के अंदर मैंने आपको पहले बताया था, ये chart के अंदर आपको जो important देखना है, उसका width कितना है, उसका length कितना है, उसका depth कितना है, और उसका consistency कितना है. अब हमने जब इधर पे देखा width, तो आप देख सकते हो यहाँ पे तो उसका प्रोडक्ट लाइन कितना है, तो छह अलग अलग वेरायटी ऑफ प्रोडक्ट को बनाते हैं. सिक्स डिफरेंट वेरायटी ऑफ प्रोडक्ट नेस्ले प्रोड्यूसेस. उसके बाद अगर मैं जाऊं उसके लेंथ की बात करूं, लेंथ बोले तो हाउ मच इट इज लॉन्ग, सो मैं अगर कैलकुलेट करूं तो बेवरेजेस में कुछ पांच छह आइटम्स है, ब्रेकफास्ट सीरियल्स के अंदर कुछ आठ दस है, बारह तेरह आइटम है, मिल प्रोडक्ट के अंदर बारह पंद्रह बारह तेरह, और यहाँ पे एक दो आइटम है, तो मुझे ऐसा लग रहा है कि नियर बाय 40 to 45. देखो आप समझ सकते हो, विड्थ है 6, लेंथ इज 45, लेंथ इज 45, विड्थ इज 6, लेंथ इज 45. यानी इतने वैरायटी ऑफ प्रोडक्ट वो लोग यहाँ पे बेच रहे हैं, बराबर है कि नहीं? सो विड्थ एंड लेंथ एंड द अल्टीमेटली कम्स डेप्थ ऑफ द प्रोडक्ट. डेप्थ यानी कि कितना डेप्थ है अपने प्रोडक्ट के अंदर, कितने लोग अपने प्रोडक्ट को खरीद रहे हैं, कितना डेप्थ है, यानी कि ये प्रोडक्ट जो हम बेच रहे हैं वो प्रोडक्ट में कितना डेप्थ है. दैट वी हैव टू अंडरस्टैंड एंड दैट वी हैव टू एनालाइज. अगेन आई एम टेलिंग यू व्हाट इज डेप्थ. Depth is nothing but how much product is famous in the market. How much people gets the variety from the product. ये product में और कितनी variety वो offer करते हैं is a depth. And the variant of each product need more detail. Go in a depth of the product, in the details of the product. Then only you will understand what the depth is. How you can do the best product, how you can produce the best quality. That is the depth of the product. Okay. Then comes the most important part is consistency. Now what is consistency? Consistency means what? Whenever you are trying to produce a product, whenever you are selling the product, you may get the good return. Once you will get the good return, it doesn't mean that for the lifetime you are going to get the good return. Not necessary. Once you are getting a good return, it doesn't mean you are going to get the return, the same return for the lifetime. So what you have to do, you have to be consistent. Consistent ka matlab hota hai, not to lose the importance. Not to lose the importance of the product. So you have to maintain the consistency.
you meant to maintain the continuity. You have to start, you have to continuous give the variety to the customer. You have to continuously do the research and development. Until and unless you not do the research in a particular way, you will not be able to survive. You will not be able to flourish. You will not be able to go ahead. So it is very, very necessary that you should have a proper kind of a development where customer will appreciate your value. The customer will come, customer will sustain, maintain, continue with you. Customer become a loyal customer to you. Loyal ka matlab hota hai, tum pe vishwas karne wala, tum ko chod ke bhagne wala nahi. The customer who wants to be with you, customer wants to have a long relation with you because you are really giving a good product. So, jab main koi bhi product ki hum baat kare, to wo koi bhi company ki hum baat kare, to there must be proper width, proper length, proper depth, and proper consistency. Now, dosto, again, I would like to tell you the important example of Reliance. Ab Reliance kitne sare business ke andar hai. Reliance Petroleum, Reliance Infrastructure, Reliance Capital, Reliance Energy, Reliance Communication. Reliance is in the variety of business. Reliance ka bhi Jio ka jo hai, it's a communication ke andar kitna uska revolution hai. Now they are tying up with Google. Socho Google ke saath unka tie up ho raha hai. और वो जियो और गूगल मिलके कुछ नया चीज लेके आएंगे जो कस्टमर को और भी यूजर फ्रेंडली बनाएंगे, दूसरे कंपनी के मार्केट को खत्म कर देंगे. दैट काइंड ऑफ डेवलपमेंट इज दे आर प्लानिंग टू डू. अगेन वन मोर एग्जांपल, रिलायंस मेट्रो इज आल्सो देयर. द मेट्रो वेयर द इन्वेस्टमेंट इज बीइंग मेड बाय द रिलायंस. सो दोस्तों, व्हाट एग्जैक्टली आई मीन टू से टू यू पीपल इज दैट कंपनी को बहुत सारे वेराइटी ऑफ प्रोडक्ट लाने पड़ेंगे, उसमें भी बहुत सारे सब वेराइटी, यानी कि विड्थ भी होना चाहिए, विड्थ हॉरिजॉन्टल, बराबर है. देन कम्स द लेंथ, वर्टिकल, हॉरिजॉन्टल, वर्टिकल. देन यू हैव टू बी इन द डेप्थ, द डिटेल ऑफ द प्रोडक्ट, यू हैव टू प्रोड्यूस इन सच अ वे, एंड यू हैव टू बी कंसिस्टेंट विद द प्रोडक्ट, यू हैव टू मेंटेन द good quality, better quality product, and you have to provide the services in a better way. So this is what the basic things which you need to understand about the product, the depth of the product line. I have an example, like both HC company ki taraf se diya gaya hai. That is a Procter & Gamble. Maine pehle kaha, we are going to study the three company ka example as far as product mix is concerned. Dosto, you can see Procter & Gamble. अभी इसके कितने प्रोडक्ट लाइन है, यू कैन सी. नंबर वन बेबी केयर, नंबर टू फेमिनाइन केयर, नंबर थ्री फैब्रिक केयर, नंबर फोर होम केयर, नंबर फाइव हेयर केयर, नंबर सिक्स इज स्किन एंड अ पर्सनल केयर, नंबर सेवन इज अ ग्रूमिंग, नंबर एट इज अ ओरल केयर, एंड नंबर नाइन इज अ पर्सनल हेल्थ केयर. नाउ दीज आर द नाइन प्रोडक्ट लाइन्स. अभी नाइन प्रोडक्ट लाइंस के अंदर हम एक ही एरिया लेते हैं और उसका लेंथ चेक करते हैं. समझ में आया? एक ही एरिया लेते हैं और उसका लेंथ चेक करते हैं. सपोज वी टुक द एग्जांपल ऑफ पर्सनल हेल्थ केयर. अब पर्सनल हेल्थ केयर में उसका एग्जांपल को अगर हम चेक करेंगे तो यू आर हैविंग अ विक्स एक्शन 500 एक्स्ट्रा, उसमें भी टू वैरायटी. Vicks Action 500 Advance, Vicks Inhalers, बरसों से चलता आया हुआ प्रोडक्ट, लाखों लोगों ने खरीदा होगा. सोचो Procter & Gamble ने उससे कितने पैसे कमाए होंगे. Vicks is a product of P&G. एक Vicks की बात करो तो उसमें इतने सारे वेराइटी, और Vicks is a brand. कितने सालों से दवाई की इंडस्ट्री में Vicks चल रहा है. Vicks Vaporub, Vicks Cough Drops, Vicks 3-in-1 Lozenges, and Vicks Baby Rub.
अब एक विक्स की बात की है यहाँ पे, तो भी वो कितने अलग अलग वेराइटी के अंदर वो डील कर रहा है, यानी उसका प्रोडक्ट लाइन भी समझ में आया और प्रोडक्ट लाइन के अंदर उसका विड्थ और डेप्थ, उसका लेंथ भी समझ में आया। अब अगर उसका डेप्थ का स्टडी करना है, डेप्थ, तो हमें कैसे स्टडी करना पड़ेगा भैया? विक्स इनहेलर कितना इम्पोर्टेंट है प्रोडक्ट, कितने लोगों की जरूरत है, कितने लोगों ने आज तक उसको खरीदा है, और रोज का उसका सेलिंग कितना है विक्स इनहेलर। देन अगर उसका कंसिस्टेंसी का स्टडी करना है, तो एक बात हमने ये भी नोट की कि लोग एक बार जो विक्स इनहेलर खरीदते, अगर उसका वो जो पर्टिकुलर प्रोडक्ट का इफेक्ट खत्म हो जाता है, तो दूसरी बार भी विक्स इनहेलर ही खरीदते। दैट इज योर ब्रांड विक्स माम, एक बार खरीदता है वो खत्म होता है वापस लेता है, खत्म होता है वापस लेता है। कितना लॉयल कस्टमर है, अगर एक एक घर वाले लोग इतना इतना एक एक कंपनी को, एक एक कंपनी के एक एक प्रोडक्ट को इतना इंपॉर्टेंस देना शुरू कर देंगे, तो सोचो ये कंपनी का बिजनेस और कितना आगे बढ़ेगा। समझने की कोशिश करो प्रोडक्ट कैसे आगे बढ़ता है, हाउ द प्रोडक्ट्स गेट्स फेमस। सो दिस इज फॉर द एग्जाम्पल ऑफ प्रोडक्ट लाइन। तो प्रोडक्ट लाइन के अंदर जो हमने चार चीजें देखी, वो इसी तरह हमें यहाँ पे समझना है कि हाउ द प्रोडक्ट ग्रोज अहेड एंड ग्रोज इन द डिफरेंट डायरेक्शन। बराबर है? दैट्स व्हाई इन दिस एग्जाम्पल वी हैव स्टडीड अबाउट द प्रोडक्ट लाइन, वी स्टडीड अबाउट द टोटल नंबर ऑफ आइटम्स, वी स्टडीड अबाउट द वेरियंट ऑफ द ईच प्रोडक्ट, we studied about how closely related are product lines in the end use, at the end use how much it is relevant and related. So width of the product, length of the product, depth of the product, consistency of the product. Exam mein question aata hai, what are the elements of product mix? So there are four elements of the product mix: width, length, depth and consistency. And out of this four, we should not ignore any element. इन चारों में से एक भी element को हमें ignore नहीं करना है. Every element is important. अगर हमने width पे ध्यान नहीं दिया तो length बराबर नहीं होगा, length ही नहीं मिलेगा तो depth कहां से मिलेगा, और length ही नहीं है, depth ही नहीं है, width ही नहीं है, तो क्या consistency चलाएंगे? किसको टिका के रखेंगे, लोगों के माइंड में किसका इंपॉर्टेंस बना के रखेंगे? वी विल बी हेल्पलेस, वी विल नॉट बी एबल टू सेल द प्रोडक्ट इन द मार्केट, वी विल नॉट बी एबल टू सर्वाइव द प्रोडक्ट इन द मार्केट, वी विल नॉट बी एबल टू कंडक्ट द थिंग्स इन अ प्रॉपर वे, वी विल बी द लूजर, वी विल बी वेस्टिंग अवर एनर्जी, वी आर नॉट इन्वेस्टिंग इन अ प्रॉपर वे, द पीपल विल रिफ्यूज, द पीपल विल नॉट गिव इंपॉर्टेंस टू अस। So, these are the four areas: width, length, depth, and consistency of the product. और उसके बाद हम लोगों ने यहाँ पे इसके बारे में सबसे पहला तो हम लोगों ने प्रोडक्ट मिक्स देखा। मैं फिर से एक बार थोड़ा सा आपको रिविजन दे देता हूँ, क्योंकि ये बहुत बार एग्जाम में क्वेश्चन आ चुका है। What is product mix and what are the elements of product mix? What is product mix? And what are the elements of product mix? इसके अंदर हमने तीन एग्जाम्पल कंपनी के देखने, फिलिप्स, then we have to study Nestle and we have to study the P&G. So सबसे पहले आपको बताया गया प्रोडक्ट मिक्स क्या होता है, टोटल सेट ऑफ ब्रांड मार्केटेड बाय अ कंपनी। एग्जाम्पल फिलिप्स, फिलिप्स ऑफर्स साउंड्स एंड विजन्स, पर्सनल केयर, मदर एंड चाइल्ड केयर, हाउस होल्ड प्रोडक्ट रिलेटेड थिंग्स, लाइटिंग रिलेटेड प्रोडक्ट, ऑटोमेटिव रिलेटेड प्रोडक्ट एंड एक्सेसरीज, यानी एक दो तीन चार पांच छह सात, उसका प्रोडक्ट लाइन कितना हो गया? सेवन। अब इस सेवन के अंदर में वो इंडिविजुअली अगर बात करें हम, सो फॉर एग्जाम्पल प्रोडक्ट लाइन, ग्रुप ऑफ ब्रांड डेट आर क्लोजली रिलेटेड इन टर्म्स ऑफ फंक्शन एंड बेनिफिट, उसके फंक्शन एंड बेनिफिट में जो क्लोज रिलेटेड होते हैं, इट्स अ प्रोडक्ट लाइन। अब विद इन अ साउंड एंड विजन, विद इन अ साउंड एंड विजन इसकी बात करते हैं, फिलिप्स की साउंड एंड विजन इंडस्ट्री की बात करते हैं, तो साउंड एंड विजन के अंदर वो क्या क्या बनाता है? होम ऑडियो, होम थिएटर, हेडफोन्स, पोर्टेबल
ऑडियो ये चार अलग अलग चीजें बनाता है। अब क्या वो एक ही टाइप का ऑडियो बनाता है, यानी कि एक ही टाइप का होम थिएटर बनाता है, या क्या एक ही टाइप का हेडफोन्स बनाता है, क्या वो एक ही टाइप का पोर्टेबल ऑडियो बनाता है? नहीं, उसमें भी उसके पास वेराइटी है। ये तो लॉट ऑफ वेराइटी इन दैट ऑल्सो, उसके बाद बहुत कुछ है उसके अंदर भी। तो व्हाट इट मींस, प्रोडक्ट लाइन अलग हो गया, प्रोडक्ट वीड, प्रोडक्ट डेप्थ, प्रोडक्ट लेंथ, सब कुछ उसका इंपॉर्टेंट है। तो यहाँ पे हमने उसके बारे में भी देखा कि फिलिप्स कैसे काम करता है। फिर हमने उसके चारों एलिमेंट्स के बारे में डिटेल में पढ़ा, जैसे कि व्हाट आर द एलिमेंट्स ऑफ मार्केटिंग मिक्स। सो देयर आर फोर एलिमेंट्स ऑफ मार्केटिंग मिक्स: वीड, लेंथ, डेप्थ एंड कंसिस्टेंसी। वीड, लेंथ, डेप्थ एंड कंसिस्टेंसी। नाउ वीड मींस व्हाट? हॉरिजॉन्टल, कितने नए नए प्रोडक्ट हैं। लेंथ मींस व्हाट? हर एक प्रोडक्ट में कितना नया नया वेराइटी है। डेप्थ मींस व्हाट? वो एक के अंदर और कितना वेराइटी है। फॉर एग्जाम्पल मैं सिंपल सा बात करता हूँ, सैमसंग का एक मोबाइल है A7। अभी A7 के अंदर में कितने कलर्स में वो बेचता है, इज इट ब्लैक, इट इज व्हाइट, इज इट ब्लू, वो भी इसका भी तो वेराइटी है ना, वो भी तो जरूरी है, क्योंकि कस्टमर अपने पता लगा मुझे ब्लैक में ही चाहिए, मुझे व्हाइट में ही चाहिए, मुझे ब्लू में ही चाहिए, चूज करते हो, चॉइस करते हो। सो दैट इज द डेप्थ ऑफ द प्रोडक्ट, दैट इज द डिटेल ऑफ द प्रोडक्ट व्हिच वी नीड टू अंडरस्टैंड। सो दोस्तों, व्हाट आई मीन टू से टू पीपल ओवर हियर इज दैट वी हैव टू somebody is making noise, I don't know why. Who is this Soni Prajapati? Don't understand. Soni Prajapati, next time se lecture mein bitaunga nahi, aisa karega to. Haan. Aise hi unmute karke baith jaate ho. Okay. So width, length, depth and consistency of the product. Width ke andar humne dekha total number of product lines. Length में हमने देखा total number of items, depth में हमने देखा variant of the each product, and consistency में हमने देखा how closely related the product lines in the end use. ये चार चीजों को हमने देखा। उसके बाद हमने उसको example के साथ पढ़ा, product mix का मतलब हमने देखा एक example के साथ। उसमें हमने example देखा company called Nestle, उसमें हमने देखा कि Nestle के पास different 6 product lines hai: beverages, breakfast and cereals, chocolates and confectionery, milk products, food product and nutritions. To phir uske andar bhi humne aur sab variety ko check kiya, to aap dekh sakte ho beverages ke andar 5 variety hai, like cafe, coffee and tea ke related. Then breakfast ke andar uske paas bahut sare breakfast and cereals ke andar kuch crunchies hai, variety flavored hai alag alag. Then you are also having a variety of nutrition foods. Then at the same time chocolates and confectionery mein uske paas bahut zyada variety hai, like Kit Kat is a brand of Nestle, Barwan, Munch, Milky Bar, then Eclairs and Polo are these all are the brands of a Nestle company. Then you are having a milk product where you are having a milk, you are having the yogurt, you are having the dahi, you are having the raita, you are having a ghee also, which is prepared from the milk. In that also, they are trying to produce the bestest quality, which is the competitive quality in the market. Dusro se behtar, dusro se badhiya, dusro se jyada acha, wo wahan pe banane ki koshish karte hai. Barabar hai? Then comes the food items. Food item mein मैगी नूडल्स, मैगी के रिलेटेड प्रोडक्ट है, देन कोकोनट मिल्क पाउडर, देन इट इज अ सॉस, इट इज अ पास्ता, सो दिस आर द वैरायटी ऑफ द थिंग्स व्हाट दे आर ट्राइंग टू प्रोड्यूस। अल्टीमेटली कम्स द प्रोडक्ट रिलेटेड टू द न्यूट्रिशन, न्यूट्रिशियस प्रोडक्ट के अंदर भी उसके पास दो वैरायटी है, केयर ग्रो एंड नैन ग्रो। व्हाट आई सजेस्ट टू पीपल, आई सजेस्ट टू पीपल टू स्टडी द प्रोडक्ट मिक्स ऑफ रिलायंस, प्रोडक्ट मिक्स ऑफ अमोल। जैसा मैंने इधर पे तीन कंपनी का एग्जाम्पल बताया, आई वुड लाइक यू पीपल टू स्टडी द एग्जाम्पल ऑफ अनदर कंपनीज ऑल्सो, बिकॉज इट विल गिव यू बेटर अंडरस्टैंडिंग एंड बेटर आइडिया अबाउट द प्रोडक्ट एंड हाउ द प्रोडक्ट।
product mix company is defining and designing. It will help you to understand the topic more clearly. And yes, in the examination, you can write all these examples. No problem in that. More the example you will write in the exam, better the marks you will get, that is for sure. Always give examples, always write example, that will help you in scoring good marks. Okay, so this is what about the product example. So product mix. Then we have studied the last example where we have studied this chart with the total example and number. जैसे कि हमने नेस्ले में देखा था उसका 6 product line है. हमने नेस्ले में देखा था उसका product 45 जो है वो length है, width 6, length 45. उसके अंदर का internal variety हमने देखा और उसको consistency भी हमने check किया कि कितना हम लोग ले सकते. Last example हमने पढ़ा Procter & Gamble. उसके अंदर हमने देखा 9 product line है. और एक पर्सनल हेल्थ केयर के अंदर ही हमने देखा तो 7 डिफरेंट वैरायटी ऑफ प्रोडक्ट दे आर प्रोड्यूसिंग इन अ पर्सनल हेल्थ केयर. ना उसके अंदर भी एक एक प्रोडक्ट का डेप्थ देखो कि जैसे कि विक्स इनहेलर का मैंने एग्जांपल दिया, आप खुद भी ले सकते हो, विक्स डेविरब ले सकते हो, विक्स एक्शन 500 आपने सुना होगा, कुछ भी सर दर्द हो, कुछ भी क्या लिया, एक विक्स एक्शन 500 ले लो. ये ना कॉमन बात है, मतलब हाउ मच प्रोडक्ट इज फेमस यू ट्राई टू अंडरस्टैंड. तो ये भी हमने यहाँ पे स्टडी किया. So I hope you able to understood the topic properly. आप लोगों का assignment मैं आपके group में दूंगा. There will be 2 questions you have to answer. Not this question which is written on the board. There are 2 questions you have to answer. Number 1, what is product mix? Or you can say, explain the meaning of product mix. Question number 1 is, explain the meaning of product mix. Question number 2 is, what are the elements of product mix? Explain it with the example. यानी कि एलिमेंट product mix का elements क्या क्या है उसको हमें example के साथ explain करना है in that particular chart. मैं आपको ये video भी share कर दूंगा, मैं आपको homework भी share कर दूंगा आपके group में. So I hope you understand the topic properly. आप लोगों को topic समझ में आया. I hope. Thank you very much.